6 अच्छा होगा कि तुम утра. बदरी के साथ ना रहो। इसके साथ Фотография रहोगे तो हमेशा твоя शैतानी करते रहोगे, горят पढ़ाई नहीं। और तू यहाँ पर किताबी कीड़ा बन के बैठा है। कीड़ा воспоминания о नहीं, тебе. पढ़ाई का बीड़ा उठा कर У बैठो। камина в चल, 6 4 утра. नंबर क्या आता है? तू तो अपने आप को मेहंदीदार समझने लगा। Разбитая जो душа समझना है, समझ। и все ठीक है, твои सब समझ गए। обещания.